की तरह चक्कर काट रहा है। अरे 20 लाख का इंतजार कर रहा हूँ। हाँ, वो 20 लाख क्या तेरे पास ऐसे चल के आने वाला है? ऐसे ही समझ लो। क्यों? वो 20 लाख के पास टैक्सी रिक्शा का पैसा नहीं, जैसा चल के आएगा। मस्त जोक मारा रे। ये हंस रहे हलकट, हंस। बाबू भैया, एक आदमी आने वाला है, मस्त पैकी उसको मैंने बाटली में उतारा है। ये देवा, ये बाबा, बाटली चीज ही ऐसी है साला, बड़े बड़े उतर जाते हैं। ये कह रहे हैं मैकेनिक, रात भर खांस रहा था, जा जाकर मेरे बाटली से 2 घूंट मार ले जा। क्यों, दारू पीने से खांसी चली जाएगी क्या? अरे दारू में मेरा बाप का गराज चला गया, पूरा प्रॉपर्टी चला गया, खुद मेरा बाप